सभी भाइयों को राम राम। कल एक पौधा दिखाया था छुई मुई का, तो उसको क्या हाथ लगाते हैं तो मैंने कल बताया था मुरझा जाता है, लेकिन अभी यहाँ पता चला कि वो मुरझाता नहीं है, शर्माता है। तो भी आपको मैं दिखाना चाहूँगा, देखो। तो बचपन में बहुत दिक्कत था लेकिन अब कई सालों बाद देखा तो भाई ये मुरझाता नहीं है, शर्माता है। आपने देखा ना, छूते ही जैसे कैसे शर्मा रहा था, जैसे